ناظرین السلام علیکم, میں آپ کی ہوسٹ نادیہ رسول اپنے پروگرام عید کے رنگ میں خوش آمدید کہتی ہوں. سب سے پہلے ناظرین کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. میں اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت سے کروں گی اور تلاوت کے لیے میں اس وقت انوائٹ کروں گی رباب آصف کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. اب میں نعت رسول مقبول کے لیے ملائکہ کیسر کو انوائٹ کروں گی کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. جہاں میں ان سے چہرہ ہے رہی خندہ جبھی کوئی ابھی تک چین سکینہ ہو, اور تم ساہسی کوئی نہیں رکھی ہے قدرت نے. میرے آقا کمی تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا, وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں. کسی کا نام ہی عزا تھا, کسی کو نعت کہتے تھے, وہ مولا بھی بڑے بت کو بتوں کا باپ کہتے تھے. خدا کے دین کو بچوں کا ایک کھیل سمجھتے تھے, خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود کہتے تھے. مگر اللہ نے جب ان پہ اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا. عرب کے لوگ جب اس بچے کا احساس کرتے تھے تو عبد المطلب قسمت پر اپنے ناز کرتے تھے. کسی لڑکی کی پیدائش کو ذکر گھر میں سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. سبحان اللہ. جی ملائکہ نے ہمیں بہت ہی پیاری سی نعت سنائی ہے. اب اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور ہماری ننی سی مہمان موجود ہے, لائبہ خان, جو ہم سے اپنی عید کی خوشیاں سیلیبریٹ کرے گی اور شیئر کرے گی کہ کس طرح اس نے عید کی شاپنگ کی ہے اور کس طرح وہ عید سیلیبریٹ کرے گی اپنے فرینڈز کے ساتھ. السلام علیکم, میں ہوں لائبہ خان. آپ جانتے ہیں, جیسے کہ آپ جانتے ہیں, ہر سال میں دو عیدیں منائی جاتی ہیں, ایک عید الفطر اور دوسری عید الاضحیٰ. عید الفطر رمضان کے روزے رکھنے کا اللہ تعالیٰ ہمیں ایک تحفہ دیتے ہیں, اور عید الاضحیٰ میں ہم جانوروں کی قربانی کرتے ہیں. عید الفطر میں ہم سیویاں وغیرہ مناتے ہیں, اور اسے میٹھی عید بھی کہا جاتا ہے. میں اپنی عید پہ سب سے پہلے صبح اٹھی, میں نے نماز پڑھی, اس کے بعد مما نے میرے کپڑے پریس کیے, اور میں شاور لے کر جب آئے تو مما نے سیویاں تیار کی تھی اور میں سیویاں کھائیں. اپنی نانی کے گھر ان سے عید ملنے گئی, اس کے بعد میں وہاں پہ جا کر اس کے بعد میں اپنے ریلیٹیوز کے گھر گئی. عید کے سیکنڈ ڈے ہم نیشنل پارک جائیں گے, وہاں پہ ہم بوٹنگ بھی کریں گے, ہم بہت انجوائے کریں گے. اس کے تھرڈ ڈے ہم اپنے ریلیٹیوز سارے ریلیٹیوز کے گھر جائیں گے اور وہاں پہ عید ملیں گے.
लाइबा खान जिन्होंने हमारे साथ अपनी बातें शेयर की कि किस तरह उन्होंने अपनी ईद की प्लानिंग की हुई थी और किस तरह उन्होंने अपनी ईद नेक्स्ट डे कैसे सेलिब्रेट करनी है। ईद का दिन है वो सेलिब्रेट करते हैं, सबसे पहले हम अपने बच्चों को मद्देनजर रखते हैं, बच्चों को सामने रखते हुए उनकी शॉपिंग करते हैं और तरह तरह की समझ नहीं आती, इतनी गैदरिंग होती है कि क्या खरीदें क्या ना खरीदें, और फिर जब छोटी मोटी चीज़ें खरीदते हैं तो बहुत मज़ा आता है, बहुत इंजॉय करते हैं कि बच्चे जो हैं वो किस तरह सेलिब्रेट करते हैं, किस तरह पहनते हैं रंग रंगे कपड़े होते हैं, हर जगह खुशियों की फुहार नज़र आती है ना, तो इसलिए बहुत अच्छा लगता है, बहुत इंजॉय करते हैं। जब हम छोटे होते थे हमारा भी बहुत दिल करता था कि हम ये लें वो लें, अब बड़े हो गए हैं तो हमारे नज़दीक हमारे बच्चे ही सबसे पहले होते हैं और ये त्यौहार स्पेशली बच्चों के लिए, हम ईद होती बच्चों के लिए और हमारा काम होता है सारा दिन खवातीन का कि वो किचन में बिजी रहती हैं, सिवियाँ बनाती हैं, गेस्ट को डील करती हैं और ये सब कुछ करते हुए बहुत अच्छा लगता है ना, तो इसलिए मैं अगेन सबको ईद मुबारक कहूँगी, मेरी तरफ से सबको बहुत बहुत। माँ आपने हमें बताया कि किस तरह बच्चे ईद सेलिब्रेट करते हैं, ईद तो होते ही खुशियों का एक त्यौहार होती है, यह हमारे लिए एक अल्लाह ताला का, जिस तरह रमज़ान हमारे लिए अल्लाह ताला का एक गिफ्ट है, उसके बाद मुसलमान इस रोज़े रखने के बाद ईद सेलिब्रेट करते हैं। और इस वक्त हमारे पास मिसेस खान मौजूद हैं जो कि हमें बताएंगी कि उन्होंने अपनी ईद कैसे सेलिब्रेट करनी है और वो कहाँ कहाँ जाएंगे ईद के मौके पर। आज हम इस प्रोग्राम में इंटरटेनमेंट के लिए आए बैठे हैं, सब लोग ईद को एंजॉय कर रहे हैं और ये हम सब की फर्स्ट प्रायोरिटी होती है कि हमारा एक इस्लामी त्यौहार है और हम इस सबको मिलके इसको एंजॉय करें, और मुझे बहुत खुशी हो रही है, हम सबको देख रहे हैं रंग बिरंगे सबने ड्रेसेस पहने हुए हैं, बड़ी ज्वेलरी पहनी हुई है, बहुत अच्छा लग रहा है और आई होप आप सब लोग भी हमारा प्रोग्राम देख के बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। सबके लिए दुआ करती हूँ कि आप सब जो है इस तरह सारी ज़िंदगी बहुत सारी खुशियों के साथ गुजारें और आप सब इस तरह अपनी फैमिली के साथ जो है ना लम्हा ब लम्हा गुजारें। मिसेस खान जिन्होंने अपनी फीलिंग्स हमारे साथ शेयर की हैं, अब हमारे पास मिसेस जुल्फ़कार मौजूद हैं जो कि हमें बताएंगी कि वो अपनी ईद कैसे सेलिब्रेट करेंगी। ईद का जो खुशियाँ हैं सबको बांटने वाली खुशियाँ होती हैं, इस खुशियों में किसी को भी नहीं भूलना चाहिए, हमारे आस पड़ोस हमें अपने गरीबों को भी याद रखना चाहिए, अपने हमसायों को रिश्तेदारों को इन खुशियों में शामिल करना चाहिए और हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम तमाम लोगों को अपनी तरफ से तमाम लोगों को ही खुशियां दें, अपनी तमाम ऐसी जो उनकी ज़रूरियात जो हैं पूरी कर सकें, जैसे फितराना हो गया, हमें चाहिए कि हम छोटी छोटी अपनी आमदनी या कुछ भी ऐसी चीज़ों के ज़रिए हम उन्हें सहूलत फ्राहम कर सकें। ये मेरा छोटा बेटा है और इन्होंने जो पूछा है कि कैसी खुशियां हैं इन छोटे छोटे फरिश्तों के साथ, ईदियों की जो खुशियां होती हैं दुबाला हो जाती है। जी नाज़रीन, मैं मिसेस जुल्फ़कार की इस बात से इत्तफाक करती हूँ कि वो बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि हम लोग अपनी ईद की खुशियों में तो बहुत ज़्यादा मगन होते हैं, अपनी शॉपिंग्स करते हैं, ईच एंड एवरी थिंग का ख्याल रखते हैं, अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं, लेकिन हमें साथ साथ इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि हमारे ईद जो गरीब ज़रूरतमंद लोग हैं क्या वो लोग भी ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्या उनके पास भी नए कपड़े नए जूते नई चूड़ियां हैं, हमें इन सब चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए ताकि वो भी हमारे साथ इस ईद को सेलिब्रेट कर सकें। अब मैं आपको बताती हूँ हमारे साथ एक दो और गेस्ट मौजूद हैं जो हमें बताएंगी कि वो अपनी ईद की खुशियां कैसे सेलिब्रेट कर रही हैं, उन्होंने ईद की शॉपिंग में क्या क्या चीज़ें परचेज की हैं। जी सबसे पहले महविश इफ्तिखार हैं। जी महविश, सबसे पहले तो मैं आपको ईद मुबारक गले मिल के कहूँगी। ईद मुबारक, कैसी हैं आप तो बहुत प्यारी लग रही हैं, बहुत अच्छी लग रही हैं, आप मुझे बताएंगे कि आप अपनी ईद कैसे सेलिब्रेट कर रही हैं, नेक्स्ट प्लानिंग्स क्या हैं।